3 बेबी है 3 इयर्स का। तो 5 इयर्स को हो गया। अच्छा ठीक है, ये हमारा पॉन्ड है, सॉरी रिवर है, और ये किनारे बने हुए जंगल है, और ये हमारी बोट जो है यहाँ फॉरेस्ट में फंसी हुई है। ये सारे फ्लावर्स हैं, और ये एक बड़ी सी बोट है, और जिसके अंदर एक घर है, और यहाँ पे बेबी और उसके पापा हैं, जिन्हें घूमने गए हैं फॉरेस्ट में। तो ये अर्ली मॉर्निंग इंडोर गेम हम लोग खेल रहे हैं, ताकि ये टीवी और फ़ोन की तरफ नहीं जाएं। मुझे रोज यही खेलना है बुआ। ओके बेबी।